जिसको करना होता है ना उसके पास बहाने नहीं होते, और जिसको नहीं करना होता है ना वो कहता है अभी थोड़ा सा ऐसा है ना, ऐसा है ना, बरसात है ना, अभी मौसम ठीक नहीं ना, अभी लोग मदद नहीं कर रहे हैं ना, आजकल इन्वेस्टमेंट नहीं मिल रहा है ना मेरे। तो यू हैव सो मेनी एक्सक्यूजेस। हमारे ऋषि मुनियों ने एक शब्द कहा, मनसा वाचा कर्मणा, कि मन, वचन और कर्म से जब आपकी हार्मोनी एक जैसी सिंक्रोनाइज हो जाती है ना, तो देन इट मैनिफेस्ट।